ये एक रिंग के लिए ये बना हुआ है ये पिन। अब रिंग आपने नया उठाया, इसमें एक सीधा है, एक थोड़ा सा टेपर है। ये टेपर वाला हिस्सा ऊपर लेके आएगा इस पिन के लिए। ये लग गया, लग गया। अब ये इनको लेके आना है इस जगह पर, ऐसे दबा के, ताकि ये इसकी तरफ आ जाए, दोनों मैच कर जाएं। ये गैस किट है, इसमें ये खांचे बनाए।